नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हुआ ज्ञानेश्वर टेकले। मैं नांदेड़ जिले में देगलूर तहसील का रहने वाला हूँ। कुछ दिन पहले देगलूर तहसील में किन्नी गांव में मैं कफ एंड कोल्ड दिया था, तो उसका फीडबैक उनके ही मुंह से आप जान लेंगे। आपका नाम? गौरी गोरी भी। कहाँ से आप? हम किन्नी के है, देगलूर तालुका किन्नी रहते हैं। अच्छा, किन्नी। आपको क्या प्रॉब्लम थी? अब वो वसवसी थी। अच्छा। अब दवाखाने में गए 2-3 जगह का, अभी कम नहीं हुआ। अभी ये वापर जब से जरा अच्छा। कम है, अच्छा लग रहा है। हाँ, हमारा जैसे कि गैलियो कंपनी का जो कफ एंड कोल्ड आपने यूज किया, आपको कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है ये वापरे जब से। क्या लग रहा है आपको? 50% फर्क हो गया इससे? पड़े। अच्छा, देखिए, जो भी फीडबैक इसने दिया है, बहुत ही हमारे प्रोडक्ट का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और जो भी दिया था 2-3 महीने में, यानी कि 50% इनको रिजल्ट आया है। यानी कि बाहर में बहुत सारा खर्चा कर भी दमा कम नहीं हुआ, लेकिन इस छोटा सा बॉटल कफ एंड लिक्विड 100 रुपये का है, लेकिन उसका अच्छा रिजल्ट है। उनके ही मुंह से हमने जो फीडबैक लिया है। थैंक यू।